إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين حاضرین گرامی خواتین ملت اللہ تعالیٰ کے بے پایا شکر احسان اس کے کرم و امتنان کہ اس رب کریم نے ہم تمام کو اپنی زندگی کا پربہار رمضان المبارک نصیب فرمائے. بڑے خوش نصیب ہیں وہ لوگ جنہوں نے رمضان کا کما حقہ حق ادا کیا. بس ختم ہوا چاہتا ہے, اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری بخشش فرمائے, ہماری مغفرت فرمائے, اللہ تعالیٰ ہماری عبادتوں کو شرف قبولیت سے نوازیں, اور اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں زندگی میں بہت بہت رمضان المبارک نصیب فرمائے. آمین. بعدہ درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء و مرسلین پر, خصوصاً آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر. اللہ مبارک وصلی وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین من تبعہم بإحسان الی یوم الدین, اما بعد. حاضرین, رمضان المبارک ہماری زندگی میں آیا اور بڑی تیزی کے ساتھ ختم ہوا چاہتا ہے. سب سے پہلا پیغام اور عبرت اور درس جو ہمیں حاصل کرنا ہے وہ ہے کہ زندگی بڑی تیزی کے ساتھ ختم ہو رہی ہے, زندگی بڑی تیزی کے ساتھ گھٹ رہی ہے, اس کی قدر کیجئے. جو انسان وقت کی قدر نہیں کرتا ہے, زندگی کی قدر نہیں کرتا ہے, بہت افسوس کرے گا, پچھتائے گا. اسی لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن مجید کا سب سے مختصر سا سورہ سورۃ العصر میں, وہ سورہ جس کے تعلق سے امام شافعی رحمہ اللہ نے فرمایا, لو ما انزل اللہ حجہ, اگر اللہ تعالیٰ دلیل و حجت کے طور پر سارا قرآن نازل نہ کر کے صرف یہ آئے سورہ نازل فرماتا تو دلیل کے لیے, حجت کے لیے, پیغام پہنچانے کے لیے کافی تھا, اور وہ ہے یہ سورۃ العصر. صحابہ اکرام جب لمبی مدت کے لیے ایک دوسرے سے جدا ہوتے اور وصیت کے طور پر سورۃ العصر پڑھ کے ان کو سناتے, ایک دوسرے کو سورۃ العصر کی وصیت فرماتے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے بھی اس میں وصیت کا ذکر کیا ہے, وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بہترین سورہ ہے, اور اس میں کیا پیغام دیکھیے. سب سے پہلی بات, اللہ تعالیٰ نے زمانے کی قسم کھائی ہے, فرمایا والعصر, زمانے کی قسم, وقت کی قسم. پہلی بات یہ سمجھیں کہ اللہ تعالیٰ معمولی چیزوں کی قسم نہیں کھاتا ہے. اللہ تعالیٰ جس چیز کی قسم کھا لیں وہ چیز بڑی اہمیت کے حامل ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ نے عظیم چیزوں کی قسم کھائی ہے. اللہ نے سب سے پہلے اپنے ذات کی قسم کھائی ہے, فلا وربک, کہا کہ تمہارے رب کی قسم. اللہ نے چاند, ستارے, سیارے, زمین, آسمان کی قسم کھائی ہے. انہی میں سے اللہ تعالیٰ نے وقت کی قسم کھائی ہے, فجر کی قسم کھائی ہے, والضحا, چاش کے وقت کی قسم کھائی ہے, مختلف اوقات کی قسم کھائی ہے, اور العصر کہہ کر سارے اوقات کو جمع کر لیا کہ ٹائم, والعصر, وقت کی قسم.
by that time. وقت کی قسم کھا کر اللہ تبارک تعالیٰ نے یہ پیغام دیا ان الانسان لفی خسر, زمانے کی قسم, وقت کی قسم, ہر زمانے میں انسان نقصان میں رہیں گے, گھاٹے میں رہیں گے. ان الانسان لفی خسر, انسان نقصان میں رہیں گے, گھاٹے میں رہیں گے. الا الذین آمنوا, مگر جو لوگ چار کام کر لیے نقصان سے بچ جائیں گے. ایک, الا الذین آمنوا, ایمان لے کر آئیں. دوسرا, وعملوا الصالحات, نیک کام کیے. تیسرا, وتواصوا بالحق, حق بات کی, ایک دوسرے کو تلقین و وصیت کیے. اور چوتھا, وتواصوا بالصبر, اور ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کیے. حاضرین, اللہ تعالیٰ جب قسم کھا کر کوئی بات کہیں, کیا وہ جھوٹی ہو سکتی ہے؟ بالکل نہیں. تو اللہ نے کہا کہ زمانے کی قسم, ہر زمانے میں انسان نقصان میں رہے ہیں, رہیں گے. آدم علیہ السلام میں ہر طرح کے لوگ نقصان میں تھے, مگر جو یہ چار کام کیے وہ نقصان سے بچ گئے. نوح علیہ السلام کے زمانے میں لوگ نقصان میں تھے, گھاٹے میں تھے, جو چار کام کیے وہ نقصان سے بچ گئے. ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں نقصان میں تھے, گھاٹے میں تھے, وہ لوگ جو یہ چار کام کیے نقصان سے بچ گئے. جو چار کام نہیں کیے وہ نقصان میں پڑے رہے. موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں جو لوگ یہ چار کام نہیں کیے نقصان میں رہے, اور جو چار کام کیے اللہ تعالیٰ نے ان کو نقصان سے بچایا, ان کو نجات دیا, باقی لوگوں کو سمندر میں ڈبو دیا, غرقاب کر کے ہلاک و برباد کر دیا ہے. عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں غرض, ہر نبی کے زمانے میں, ہر دور میں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر آج تک بھی, جو لوگ یہ چار کام کریں گے نقصان سے بچیں گے, جو چار کام نہیں کریں گے نقصان سے بچ نہیں پائیں گے. حاضرین, یہ ہمیں سوچنا کہ ہم نقصان سے کیسے بچ پائیں. وقت, سب سے پہلے وقت کی قدر کرو. تیزی کے ساتھ گزر رہا ہے وقت. عربی زبان میں کہا جاتا ہے الوقت کا سیف, وقت تلوار کی طرح ہے, وقت تلوار کی طرح ہے. علم تختا ہو یکتا, اگر تم نے وقت کا صحیح استعمال نہیں کیا, وقت تمہیں برباد کر کے چھوڑے گا. وقت کی قدر کرو. جس آدمی کو پوچھو جس کی جان ایک چٹکی میں بچ گئی ہے, اس آدمی کو پوچھو وقت کی قدر کیا ہے, جس کو اس کی ٹرین ایک منٹ میں مل گئی ہے, اور اس آدمی کو پوچھو جس کی ٹرین یا جس کا کوئی کام ایک سیکنڈ میں, ایک منٹ میں ختم ہو گیا ہے, وہ سوچتا کہ کاش کہ ایک منٹ اور ملتا. ہاں, یہ قدر کرو, وقت کی فکر کرو, وقت کی قدر کرو. اور اسی وقت کے تعلق سے سلف صالحین بہت قدر کرتے تھے. سلف نے لکھا ہے کہ انسان کا اصل سرمایہ اس کا وقت ہے, انسان کا اصل کیپیٹل اس کا وقت ہے. دولت اللہ نے کسی کو کم دیا, کسی کو زیادہ دیا. طاقت اللہ نے کسی کو کم دیا, کسی کو کم دیا, زیادہ دیا. عہدہ منصب اللہ تعالیٰ نے کسی کو کم دیا, کسی کو زیادہ دیا. حسن و جمال اللہ نے کسی کو, سب کو ایک جیسا نہیں دیا. لیکن ایک وقت ہے, کوئی بندہ کہہ سکتا ہے مجھے اللہ 24 گھنٹہ نہیں ملا ہے؟ بول سکتا ہے؟ ہر ایک کو ایک سا ملتا نہیں ملتا ہے, ہر ایک کو یہ وقت ایک سا ملتا ہے, ایک جیسے ملتا ہے. اب ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم وقت کا صحیح استعمال کریں, وقت کا صحیح قدر کریں, وقت کی قدر کریں, وقت کا صحیح یوٹیلائز کریں. جو انسان وقت کا صحیح استعمال نہیں کرتا زندگی میں بہت پچھتاتا ہے, یاد رکھو. اور جو وقت کا صحیح استعمال کرتا ہے, سلف صالحین نے مثال دیتے ہوئے کہا کہ دیکھو, مومن کا اصل سرمایہ, اصل کیپیٹل وقت ہے. اور یہ برف کی طرح ہے, برف جیسے پگھلتی جاتی ہے, آئس جیسے پگھلتی جاتی ہے, ایسے ہی یہ وقت چلا جا رہا ہے, چلا جا رہا ہے. وقت کسی کا انتظار نہیں کرتا ہے. کبھی آپ نے دیکھا ہے وقت کسی کا انتظار کیا ہے؟ بڑے سے بڑے آدمی کسی کا انتظار وقت نے کیا ہے؟ بالکل نہیں ہے. غافل تجھے گھڑیال دیتا ہے یہ منادی, غافل تجھے گھڑیال دیتا ہے یہ منادی. یہ گھڑیال ٹک ٹک ٹک, یا اس کا ڈیجیٹل جو بلنک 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 ہے, بلنکنگ جو ہو رہی, ٹک ٹک جو ہو رہا ہے, اس میں آپ کو ہمیں ہر وقت یہ پیغام دے رہا ہے یہ گھڑیال
कि कुदरत ने तेरी जिंदगी की एक आन घटा दी, तुम्हारी जिंदगी की एक आन घट गई है, एक आन खत्म हो गया है, एक वक्त चला गया है। याद रखो, कदर करो, कदर करो। रमजान आया, तेजी के साथ गुजर रहा है, जिंदगी का एक रमजान जा रहा है। वक्त की सबसे पहले कदर करना सीखें, और खास तौर से जो तलबा हैं, स्टूडेंट्स हैं, उनको भी चाहिए वक्त की कदर करें। और एक बिजनेसमैन को पूछो कि उसके पास वक्त की कितनी कदर है। बड़े खुशनसीब है वो लोग जो कहते हैं कि वक्त पास कर रहे हैं, टाइम पास कर रहे हैं। अल्लाह अकबर, अगर आपको टाइम मिला है पास करने के लिए, बहुत बड़े खुशनसीब हैं आप। क्योंकि अल्लाह के रसूल ने हदीस में फरमाया, नेमतान मकबूमन फीहिमा कसीरुम मिनन नास, दो नेमतें ऐसी हैं, इन दो नेमतों के ताल्लुक से आदमी धोखे में पड़े हुए हैं। एक है असहतु और दूसरी है अलफराग। सेहत और तंदुरुस्ती की इंसान कदर नहीं करता, जब बीमार पड़ता है जब उसको उसकी कदर होती है। और वक्त फुर्सत किसी को मिली हुई है, बहुत बड़ी दौलत है, बहुत बड़ी नेमत है, उसकी कदर किया करो। कि आपको अल्लाह ने इतना वक्त दिया कि आपको पास करना पड़ता है, अल्लाह का शुक्र अदा किया करो। और उन लोगों को पूछो जो चाहते हैं कि इबादत करें मगर फुर्सत नहीं है, चाहते हैं कि वक्त लगाएं मगर फुर्सत नहीं है, वक्त नहीं है। वक्त की कदर करो, उसको पास मत किया करो, टाइम पास मत करो। हाजरीन, अल्लाह के पास वक्त के पल पल का हिसाब देना पड़ेगा। देखिए, वो हदीस आपने बारह सुनी है, लेकिन इस एंगल में जरा सोच के देखें कि कल कयामत के मैदान में आदम की औलाद को जब तक चार या पांच चीजों के बारे में सवाल ना कर लिया जाए, उसके कदम आगे नहीं बढ़ पाएंगे। हां, उनमें से जो सवालात होंगे, उनमें से एक सवाल देखो, जिंदगी की उम्र के ताल्लुक से पूछा जाएगा कि तुम्हारी उम्र तुमने कहां बिताई है। ये उम्र क्या है? ये वक्त ही तो है, वक्त ही तो है कि आपने अपने उम्र अजीज को कहां बिताई है। इस वक्त को, इस उम्र को तुमने कहां गवाया है, क्या किया है। अल्लाह ताला ने ये दिया, अल्लाह पूछेगा। ऐसा ना हो कि वक्त को अब जाये कर दे। उम्र अजीज मांग कर लाया था चार दिन, उम्र अजीज मांग कर लाया था चार दिन, दो इंतजार में कट गए, दो आरजुओं में। ऐसा मत करो, और उसके बाद पछताना पड़ेगा। जब अल्लाह ताला कयामत के दिन उम्र के बारे में सवाल करेगा, वक्त के बारे में सवाल करेगा, तो वक्त में, उम्र में जवानी खुद ब खुद दाखिल है कि नहीं है? जब से वो मैच्योर हुआ है उस वक्त से लेकर मरते दम तक, लेकिन अलग से फिर जवानी के बारे में सवाल होगा। वह अन शबाबिही फीमा अबला, उम्र तुमने बिताई ठीक है, लेकिन उम्र में खसूसियत के साथ दो सवाल होगा कि तुमने अपनी जवानी कहां बिताई है। जहां पर चार पांच सवाल होंगे, उनमें से दो सवालात तो इनसे इंसान की उम्र और वक्त के ताल्लुक से हैं। अल्लाह अकबर, वक्त की कदर करें, वक्त की फिक्र किया करें। जो वक्त की कदर करता है, वक्त उसकी कदर करता है। जो वक्त को जाये और बर्बाद करता है, वो जमाने में जाये और बर्बाद होता है, याद रखो। अब उसके बाद वक्त में कदर करते हुए हमें क्या करना है? इल्लल्लज़ीना आमनु, ईमान लाना है, ईमान लेकर आना है। क्योंकि हमारी जिंदगी का एक मकसद है, अल्लाह ने हमें मकसद के साथ पैदा फरमाया है। बेमकसद हमारी जिंदगी अगर हो तो हमें क्या कहा जाएगा? मैं आपको एक मिसाल के जरिए से आप पूछता हूं, और आप खुद बताएं कि जो इंसान जिंदगी को बेमकसद गुजारता है तो उसको क्या कहा जाता है। एक आदमी सफर कर रहा है, ट्रैवल कर रहा है, मेहनत कर रहा है, पैसा खर्चा कर रहा है, जा रहा है यहां से वहां, वहां से यहां, इधर उधर, लेकिन उसको पता नहीं मंजिल क्या है, कहां जाना है, उसको डेस्टिनेशन का पता नहीं है, कहां जाना है मालूम नहीं है। चल रहा, घूम रहा, फिर रहा, यहां से वहां, वहां से यहां, खर्चा कर रहा, सब कुछ कर रहा है। एक आदमी है, ऐसे ही हंस रहा है, ऐसे ही रो रहा है, ऐसे ही जो है जो कुछ चाहे बोल रहा है, बक रहा है। क्यों भाई हंस रहे हो? मालूम नहीं। क्यों भाई रो रहे हो? मालूम नहीं। क्यों सफर कर रहे हैं, ट्रैवल, मालूम नहीं। क्यों खर्चा कर रहे हैं? मालूम नहीं। ऐसे आदमी को क्या बोलोगे?
पागल बोलेंगे नहीं। अब वही सवाल जब आपसे करूं तो आप भी बोलना है कि इसको क्या कहा जाएगा। अल्लाह ने ये वक्त दिया, जिंदगी दिया, फुर्सत दिया, सेहत दिया, तंदुरुस्ती दिया, सब कुछ दिया, आसमान और जमीन के बीच की हर चीज को अल्लाह ताला ने हमारे लिए बनाया है। وَخَلَقَ لَكُم مَّا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا, अल्लाह ताला ने जमीन और आसमान की हर चीज को तुम्हारे लिए, इंसान के लिए बनाया है। और इंसान अगर बेमकसद की जिंदगी गुजारे, सुबह उठ रहा है, घर से बाहर जा रहा है, आ रहा है, खा रहा है, पी रहा है, हंस रहा है, मुस्कुरा रहा है, यहां से वहां जा रहा है, सब कुछ कर रहा, जिंदगी गुजार रहा है, मकसद क्या है मालूम नहीं, तो ऐसे इंसान को क्या कहेंगे? पागल कहेंगे। अगर हम भी बेमकसद जिंदगी गुजार रहे हैं तो ऐसे लोगों को हम पागल कहेंगे। और अल्लाह ने कहा कि ये कुरान में कि ये जानवरों की तरह है, अल्लाह ताला ने ऐसे लोगों के बाबत कहा कि ये जानवरों की तरह है क्योंकि इनको पता ही नहीं है कि क्या करना है। अल्लाह ताला ने सूरह आराफ की आयत नंबर 179 में फरमाया, वलकद दरअना लिजहन्नम कसीरन मिनल जिन्न वल इंस, जिन्नात और इंसान में से बहुत सारों के जरिए से हम जहन्नम को भर देंगे। क्यों? लहुम कुलूब ला यफ़क़हूना बिहा, उनके दिल तो हैं मगर दिल से समझते नहीं हैं। वलहुम आयुनुन ला युबसिरूना बिहा, उनकी आंखें तो हैं लेकिन आंखों से वो देखते नहीं हैं। वलहुम आदानुन ला यस्मऊना बिहा, उनके कान तो हैं मगर कान से सुनते नहीं हैं, यानी उनके दिमाग से वो दीन की बातें सुनते सुनाते नहीं हैं, दीन की बात कहते कहते और बोलते नहीं है, दीन की बातों पर अमल नहीं करते हैं, उनके दिलों में दीन की समझदारी, कुरान और हदीस की समझदारी नहीं है, उनके कानों तक दीन की बातें, अल्लाह रसूल की बातें नहीं पहुंचती हैं, वो निगाहों से अल्लाह उसकी रसूल की बातों को, अल्लाह की कायनात से इबरत हासिल नहीं करता है। कहा कि उलाइका कल अनआम, ये लोग जानवरों की तरह है। फिर अल्लाह को इत्मीनान नहीं हुआ, जानवर बेचारा बेअकल है, उसका हिसाब और किताब नहीं। कहा कि नहीं, जानवर की तरह नहीं है, बल हम अदल, जानवरों से भी गए गुजरे गुमराह है, जानवरों से गए गुजरे हैं। उलाइका हुमुल गाफिलून, ये लोग गाफिल हैं, उनको जिंदगी का पता नहीं, मकसद हयात का इल्म नहीं है। गोया कि ये लोग, याद रखो, बहुत बेकार की जिंदगी गुजार रहे हैं जिनको मकसद का पता नहीं है। हाजरीन, मकसद हयात क्या है? अल्लाह ने ये जिंदगी हमें क्यों दी है? बार बार मैं आपको ये कहता हूं, जिंदगी बराए बंदगी, जिंदगी बेबंदगी शर्मिंदगी, जिंदगी अल्लाह ने दी बंदगी के लिए। जिंदगी में बंदगी नहीं है तो शर्मिंदगी उठानी पड़ेगी। अल्लाह ताला ने इंसान के ताल्लुक से फरमाया और जिन्नात के ताल्लुक से भी, सूरतुल जारियात की आयत नंबर 56 में, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, मैं ने इंसान और जिन्नात को पैदा किया महज इसलिए ताकि वो मेरी इबादत करें। और मैंने अभी आपके सामने खुतबाए मसूना के बाद जो पढ़ा है, अल्लाह तबरक तआला ने फरमाया कि देखो, याद रखो, قُلْ إِنَّ صَلَاتِي وَنُسُكِي وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِي لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ, आप कह दीजिए कि मेरी नमाज, मेरी हर तरह की इबादत और बंदगियां, मेरी हर तरह की कुर्बानियां, व महया व ममाती, मेरा जीना मेरा मरना, लिल्लाही, अल्लाह के लिए है, रब्बिल आलमीन, जो जहानों का रब है। मेरी जिंदगी का मकसद तेरे दिन की सरफराजी, मेरी जिंदगी का मकसद तेरे दिन की सरफराजी, मैं इसीलिए मुसलमान, मैं इसीलिए नमाजी। जिंदगी का ये मकसद और टारगेट बना लें कि अल्लाह तबरक तआला ने जिंदगी दी बंदगी के लिए, और बंदगी अगर जिंदगी में नहीं है, शर्मिंदगी उठानी पड़ेगी। इसीलिए याद रखिए मेरे भाइयों, हर सुबह और शाम के अस्कार में अल्लाह के रसूल ने हमें यह सिखाया। क्या सिखाया? कि जिंदगी अल्लाह ने तूने दी है, इस जिंदगी को अल्लाह तेरे लिए इस्तेमाल करना है। अल्लाहुम्मा बिका असबहना व बिका अमसैना व बिका नहया व बिका नमूतु व इलैका नुशूर। इसी तरह से शाम में हम पढ़ते हैं, अल्लाहुम्मा बिका अमसैना व बिका असबहना व बिका नहया व बिका नमूतु व इलैकल मसीर। ये जो पैगाम है कि अल्लाह तबरक तआला
सुबह दिया, वक्त दिया, फुर्सत दिया, जिंदगी दिया, फिर मौत देगा। मकसद यह है कि अल्लाह ताला के लिए हम जिंदगी इस्तेमाल करें, और अल्लाह ने अक्ल सलीम दिया है, इसका सही इस्तेमाल होना चाहिए। अगर हमने इस्तेमाल नहीं किया तो अल्लाह तबरक ताला हमें दुनिया में थोड़ा टाइट करता है, दुनिया में टाइट करता है। पहले अल्लाह ताला छोटे छोटे अजाबात देता है और उसके जरिए से सिखाता कि बंदा लौट के आए। अगर तुमने इनसे इबरत हासिल कर लिया और तौब इस्तगफार कर लिया और अल्लाह के पास तौब इस्तगफार करके वापस आ गए तो अल्लाह तबरक ताला तुम्हें सुकून की जिंदगी अता फरमाता है। अगर एहसास नहीं हुआ, उसी गफलत की जिंदगी में पड़े रहे यहां तक कि मौत आ गई, तो याद रखो अल्लाह के पास बहुत पछताना पड़ेगा। इसीलिए अल्लाह ताला ने सूरह हिजर की आखिरी आयतों में, आखिरी तीन आयतों में फरमाया, वलकद नअलम अन्नक यदीक सदरुक बिमा यकूलून। ऐ नबी, हम जानते हैं कि ये कुफार और मुशरिकीन आपको अनाप शनाप बक रहे हैं, आपको तंग कर रहे हैं, परेशान कर रहे हैं, जिसकी वजह से आपका दिल में आपके दिल में कूफ्त और घुटन की कैफियत है, आपको तकलीफ हो रही है। ऐसे वक्त में आपको क्या करना है? फसब्बि बिहम्दि रब्बिका वकुम मिनस साजिदीन। अल्लाह ताला के बारगाह में तौब इस्तगफार के साथ तस्बीह और तहमीद करो, इबादत और बंदगी करो, सजदा कसरत से किया करो। वअबुद रब्बका हत्ता यातियकल यकीन, और अपने रब की इबादत कसरत से किया करो मौत आने तक। इबादत यह हर मुश्किल और परेशानी के लिए हल है, सलूशन है। अल्लाह तबरक ताला हमें कभी समझाता है मुश्किलात, तकलीफ और परेशानियों को लाके, ताकि हम क्या करें, समझ जाए, सुधर जाए। अल्लाह ताला ने सूरह तौबा में फरमाया, अन्नहुम युफ्तनूना फी कुल आमिन मर्रतन औ मर्रतैन। ए इंसान को, इन लोगों को साल में एक दो मर्तबा आजमाया जाता है, फितने में मुबतला किया जाता है। क्या वो लोग देखते नहीं है, गौर व फिक्र नहीं करते हैं? लेकिन वो लोग हैं कि तौब इस्तगफार करके अल्लाह की तरफ लौट के नहीं आते हैं। अल्लाह ने मजीद फरमाया है, दहर अल फसाद फिल बर वल बहर बिमा कसबत अयदिन नास। इंसान के काले करतूत के नतीजे में जमीन में, खुश्की में, तरी में, समंदर में फितना और फसाद बिगाड़ बपा है। क्यों? इंसान के काले करतूत के नतीजे में, और इंसान को अल्लाह ताला छोटे छोटे अजाब का मजा चकाता है बड़े अजाब से पहले, ताकि वो लौट के आए, अल्लाह की बारगाह में लौट के आए, तौब इस्तगफार करें। और अगर उससे भी एहसास नहीं हुआ, अल्लाह तबरक ताला ने कुरान में सूरह सजदा हर जुमा में जो आमतौर से फजर में तिलावत की जाती फरमाया, वलनुदीकन्नहुम मिनल अजाबिल अदना दूनल अजाबिल अकबर लअल्लहुम यरजिउन। बड़े अजाब से पहले छोटे छोटे अजाबात में हम मुब्तला करते हैं, ताकि वो अल्लाह की तरफ लौट के आए, भूला बिसरा सबक दोबारा पढ़ ले। शायर की जबानी, ना दे इल्जाम आए हमदम जमाने के हवादिस को, ना दे इल्जाम आए हमदम जमाने के हवादिस को, ये फितने तुझे हर गाम पे बेदार करते हैं। ये फितने, ये मुसीबतें, तकलीफें, परेशानियां मोमिन की जिंदगी में आ रही हैं, तो ख्वाब गफलत से बेदार हो जाओ, सोचो देखो कि हमने गुनाह तो नहीं किया है। गुनाह की वजह से अल्लाह का अजाब आता है। वल असर इन्नल इंसान लफी खुसर इल्लल्लज़ीना आमनू, ईमान और आमाल का जायजा ले। आमाल में, नेक आमाल में सबसे पहले अल्लाह का हक, इबादत करें, और इबादत में शिर्क ना करें। हमने शिर्क के ताल्लुक से, शिर्क के चोर दरवाजे, वसाइल, बिदात और खुराफात के ताल्लुक से मालूम किए हैं, तौहीद की अजमत और ताकत को मालूम किए हैं। इन सब चीजों को मालूम करने के बाद कहा कि आमनू व अमिलुस सालिहात, दूसरा काम नेक अमल। नुकसान से बचना है, नेक अमल करना है। नेक अमल क्या है? सबसे पहले अल्लाह की इबादतें, और दूसरा याद रखो हुकूकुल इबाद, हुकूकुल्लाह के साथ साथ हुकूकुल इबाद। और हम बहुत सारे मौके पर हुकूकुल्लाह, अल्लाह के हक का, हक की पाबंदी तो बहुत करते, अल्लाह के हक की अदायगी तो बहुत किया करते हैं। नमाज के पाबंद तो हम हैं, रोजे का एहतमाम तो करते हैं, नवाफिल का एहतमाम करते हैं, मगर
इंसान के ताल्लुक से, बंदों के ताल्लुक से हमारा सलूक अच्छा नहीं है, हमने रिश्ते नाते को काट रखा है, चुगलखोरी गीबत करते हैं, किसी का हक हमने मार दिया है, किसी का हक दबोचा है, किसी की इज्जत पे हमने हमला किया है। याद रखो, और हुकूकुल इबाद में जो जुल्म होता है, ये तीन तरह का जुल्म है। सारों का खुलासा, उतना वक्त नहीं तफसील में जाने के लिए, एक है अल्लाह के बंदों में से किसी के जिस्म और जान पे जुल्म हो, किसी को आपने मारा है, पीटा है, डराया है, धमकाया है, उसके जिस्म और जान के बारे में आपने उसके ऊपर जुल्म किया है, चाहे इंसान हो, जिन्नात हो, हैवानात, चरिंदे परिंदे, कोई भी हो, अल्लाह के पास जवाब देना पड़ेगा जब तक वो माफ ना करे। इसीलिए नबी ने क्या फरमाया, कल कयामत के मैदान में सबको बदला चुकाना पड़ेगा, यहां तक कि सिंह वाला जानवर आएगा, और वो जानवर जिसके पास सिंह नहीं, ताकत नहीं, और ये ताकतवर जानवर, सिंह वाला जानवर, बेसिंह जानवर को मारा होगा, अल्लाह कल कयामत के मैदान में इस कमजोर को ताकत देगा, सिंह देगा, और कहेगा इसको मार और हिसाब बराबर कर ले। अल्लाह के पास बराबर का, अदल का, इंसाफ का हिसाब होगा। किसी के जिस्म जान पे जुल्म हुआ है, याद रखो दुनिया में वो साफ कर लिया करो अल्लाह, अरना अल्लाह ताला कयामत के दिन माफ नहीं करेगा, कहेगा जाओ बंदे से माफी ले लो, और वहां तो आदमी नेकी के लिए तरस जाएंगे। दूसरा, इंसान के माल पे जुल्म हो, जिस्म जान पे जुल्म हो, दूसरा है इंसान के माल पे जुल्म हो, आपने किसी का माल हड़पा है, नाजायज तरीके से खाया है, चोरी किया, डाका डाला है, और लोगों के माल उनको धोखा देके ले लिया है, धोखे से इन्वेस्ट कर लिया है, फिर उसके बाद कर्जा लेके वापस नहीं कर रहे हो, माल को हलाक कर रहे हो, याद रखो ये माली जुल्म है, अल्लाह उस वक्त तक माफ नहीं करेगा जब तक कि वो बंदा माफ ना करे। अल्लाह अकबर। शहीद, शहीद सबसे ऊंचा मुकाम उसका होता है, कल कयामत के मैदान में ही नहीं, सबसे वफात पाते ही, शहादत नसीब होते ही सीधा जन्नत में दाखिल कर दिया जाता है। ऐसे शहीद के ताल्लुक से नबी ने फरमाया, यो गुफारो लिस शहीद कुल्ल दंबिन इल्ला दैन, कर्ज के अलावा शहीद का हर गुना माफ कर दिया जाता है। हुकूकुल इबाद से ताल्लुक रखने वाला कोई मामला है, शहीद के लिए भी माफी नहीं होती है। कहा जाता है जब तक उसकी माफी तलाफी ना हो जाए, इसका कर्ज चुका ना दिया जाए, उस वक्त तक माफी नहीं है। याद रखो, अल्लाह के पास देर है, अंधेर नहीं है। सब्र करो, किसी के जिस्म जान पे जुल्म हुआ है, ना किसी का कत्ल हुआ है, खून हुआ है, मर्डर हुआ है, ना किसी पे जिस्म जान पे जुल्म किया है, अल्लाह के हवाले करो, अल्लाह तबरक ताला जुल्म को, जालिम को दुनिया में सजा देकर रहेगा। ये अल्लाह का वादा है, अल्लाह का वादा हदीस कुदसी है कि मैं मजलूम की मदद करके रहूंगा, ये मेरे ऊपर हक है। किसने कहा? अल्लाह ने कहा, हक्कुन अलैना, मेरे ऊपर हक है कि मैं मजलूम की मदद करूंगा, वलौ बादहीन, गर्चे थोड़े वक्त, थोड़ी मुद्दत बाद ही सही। अल्लाह के पास देर है, अंधेर नहीं है। जालिम को ढील देता, ढील देता जा, कहां तक जाएगा? जब अल्लाह पकड़ेगा, याद रखो अल्लाह जबरदस्त सजा में मुब्तला फरमाएगा। दुनिया में तुम बच जाओगे, तुम्हारे पास असबाब वसाइल है, इक्तदार है, इख्तियार है, हुकूमत है, ताकत है, कुव्वत है, तुम्हारे पास सब कुछ है, किसी के जिस्म जान पे जुल्म किया और उसके बाद तुम तो बच तो गए, यहां के कानून में तुम्हारी गिरफ्त नहीं हुई है, किसी के माल पे तुमने जुल्म किया है और उसको डरा धमका के उसको जो है बेवकूफ बना के तुमने इस दुनिया से तो चले गए, लेकिन अल्लाह के पास शहीद को भी माफी नहीं है जब तक कर्ज की अदायगी ना हो। याद रखो, हुकूकुल इबाद में फंस जाएंगे, अच्छे अच्छे लोग फंस जाएंगे। उसके बाद तीसरा, इंसान की इज्जत और आबरू पे जुल्म हो, इंसान की इज्जत और आबरू पे जुल्म हो, किसी की गइबत की गई, किसी की इज्जत उछाला गया, किसी के बारे में नाहक अनप शनप कमेंट किया गया, किसी को बदनाम किया गया, किसी की इज्जत से इज्जत और नामुस की होली खेली गई। याद रखो, इस मामले में मेरी मां और बहनें खवातीन गौर से सुने, कभी रिश्ते की बात होती है तो रिश्ते खामा खामी, ये है, वो है, ऐसी है, वैसी है, वो है, इधर है, नहीं। अल्लाह के वास्ते याद रखो,
नबी ने फरमाया अगर तुम ईमानदार हो अपने लिए जो पसंद करते हो अपने भाई के लिए वही पसंद करो, अपनी बहन के लिए वही पसंद करो, और सारे मुसलमान आपस में भाई बहन है। मैं चाहता हूं मेरे बच्चे अच्छे रहें, मेरे बच्चे तरक्की करें, तो तुम ये भी चाहो कि सारे मुसलमानों के बच्चे तरक्की करें, आगे बढ़े, अच्छे रहें। ऐसा ना हो अपना बच्चा रोए, दूसरों के बच्चा रोए, आवाज करें तो क्या होता है, सर दुखता है, सर में दुखता है, बच्चा आवाज कर रहा है, ये कर रहा, सर दुख रहा है। अपना बच्चा रोए तो दिल में दुखता है, हाँ ये नहीं होना चाहिए। अपना बच्चा रो रहा है, आवाज कर रहा तो दिल में दुखता है, और दूसरों का बच्चा आवाज कर रहा, रो रहा तो सर में दुखता है, नहीं होना चाहिए। याद रखो इंसानियत होनी चाहिए। आप अगर ईमानदार हो, नबी ने फरमाया ला युमिनु अहदुकुम हत्ता युहिब्ब लिअखीहि मा युहिब्ब लिनफ्सिहि, कामिल मोमिन उस वक्त तक नहीं हो सकता है कोई जब तक अपने लिए जो पसंद करता है अपने भाई के लिए वही पसंद करे। तुम चाहते हो कि जन्नत में जाओ, तुम सारे लोगों को चाहो कि वो भी जन्नत में जाए। तुम चाहते हो कि तुम्हारे बच्चे को अच्छा रिश्ता मिले, तुम भी दूसरों के लिए चाहो। ऐसा ना दूसरों का रिश्ता कट करके तुम चाहो कि तुम तरक्की करो, किसी की तरक्की को रोक के तुम तरक्की करो, किसी पे हसद करके तरक्की को रोक के और उसके लिए रुकावट डाल के तुम तरक्की करना चाहो। याद रखो यह हसद है, और इसी हसद के नतीजे में आज जितने हुकूक को ले बाद में बातें हो रही है, हसद हसद हसद। उम्मत मुस्लिमा की ट्रेजिडी है आज, इतना हसद है, बुग्ज़। अल्लाह अकबर, अल्लाह हिफाजत फरमाए। आसमान पे पहला गुनाह हुआ इसी हसद की वजह से। आदम पे किसने हसद किया? इबलीस ने, बर्बाद हुआ। और हासिद वक्ती तौर पर उसका बोलबाला होता है, लेकिन आखिरकार उसका मुंह काला होता है, हक का बोलबाला होता है। दुनिया में सबसे पहला कत्ल हुआ, मर्डर हुआ, सगा भाई काबिल ने अपने सगा भाई हाबिल को कत्ल किया, किस वजह से? हसद, हसद की वजह से। यह आग है, याद रखो हसद जहां पर आए पूरे मुआशरे को आग की तरह तबाह बर्बाद करके रख देता है। हस्ता बस्ता घर बर्बाद हो जाता है, बेहतरीन माहौल सबको खत्म कर देता है, अच्छे हालात और माहौल सोसाइटी को बर्बाद करके रख देता है। इस हसद को कंट्रोल करो, कंट्रोल करो, हसद का रिएक्शन मत किया करो। अहले इल्म ने लिखा है मा खला जसद मिन हसद, कोई जिस्म हसद से खाली नहीं है, आपके अंदर भी है, मेरे अंदर भी है। करना क्या है? अमल करीम फयुखफी ही, शरीफ आदमी वो है हसद के इन जज्बात को कंट्रोल करता, दबाता नहीं, उसके नसीब अल्लाह ने उसको दिया। एक ही मां के पेट से पैदा है भाई, एक ही मां के पेट से पैदा है भाई, तो चार भाई एक जैसे नहीं होते हैं। नसीब किसने बनाया? किसने बनाया? अल्लाह ने बनाया ना। वल कद्री खैरी ही, ईमान है कि नहीं है? वल कद्री खैरी व शर्री, और सब एक जैसे नहीं होंगे, अल्लाह का फैसला है कि नहीं है? तो ईमान है कि नहीं है? ईमान है तो किसी की तरक्की पे जलना, हसद करना अल्लाह के फैसले पर हसद करने के बराबर है। इसीलिए अहले इल्म ने लिखा है हसद गुना भी है सजा भी है, हसद गुना भी है सजा भी है। हासिद दिल ही दिल में जल भुन के राख होता है, जिस पे हसद करता है ना वो हंसा तो भी इसको तकलीफ होती है, वो किसी से बात किया तो भी तकलीफ होती है, उसकी तरक्की से भी तकलीफ होती है, उसके कपड़े से भी तकलीफ होती है, उसके बाइक से भी इसको तकलीफ होती है, उसके घर से भी इसको तकलीफ होती है, उसकी गाड़ी से भी तकलीफ, उसके बंगले से भी तकलीफ, उसके चलने फिरने भी तकलीफ, हर चीज में एकदम आंख लाल उसकी हो जाती है, जलसी। हाँ ये तकलीफ, ये सजा है उसके लिए। गुनाह तो हो ही रहा है, गुना तो हो ही रहा है, साथ साथ सजा भी है। अल्लाह हासिद को सजा देता है, इसीलिए देखो जहां पना मांगे, बहुत बड़ी बड़ी चीजों से पना मांगी गई, मिन शर हासिद इज़ा हसद, हसद हासिद के शर से पना मांगा करो, क्योंकि बहुत तबाही के बर्बादी की तरफ लेके जाता है। नजरे बद, हसद, जादू टूना बहुत ज्यादा हो गया है आज उम्मत मुस्लिमा में, अल्लाह हिफाजत फरमाए। हाजरीन तो याद रखो ये हुकूकुल इबाद में जो कोताहियां होती है ना, ये तीन असबाब हैं, जिस्म व जान, माल, इज्जत व आबरू, और इज्जत व आबरू के पीछे हसद बहुत बड़ा कार फरमा होता है, इसको कंट्रोल करना है। और जो कमीना होता है फरमाया वो अम्मल लईम, जो कमीना है वो उसको युबदी ही, उसका रिएक्शन करता है।
हसद का रिएक्शन होता है, वो बोलता कुछ ये करता वो करता ये है वो है, तदबीर करता मक्कारी करता प्लॉटिंग करता फला करता ये करता वो करता, गैबत चुगलखोरी क्या क्या करके उसको गिराने की कोशिश करता है। अल्लाह जिसको रखे कौन चखे, याद रखो। हाँ याद रखो मेरे भाइयों, इसीलिए हासिद को चाहिए कि वो सोचे कि मैं अल्लाह के फैसले पे हसद कर रहा हूं। वतवासौ बिल, उसके बाद इल्लल्लज़ीना आमनु ईमान व आमिलुस्सालिहात, नेक काम में अल्लाह के हक के साथ साथ अल्लाह के बंदों के हुकूक भी अदा किया करो। इंसान में से औलाद वालिदैन के हुकूक अदा करो, वालिदैन को चाहिए औलाद के हक अदा करें, औलाद को चाहिए वालिदैन का हक अदा किया करें, पड़ोस को चाहिए कि पड़ोसी का हक अदा किया करें, हाकिम महकूम के महकूम हाकिम के हक अदा करें, टीचर उस्ताद उस्ताद अपने शागिर्दों के शागिर्द अपने असातिदा के हक अदा किया करें, हर एक रिश्तेदार रिश्तेदार के हक अदा करें, मुसलमान गैर मुस्लिम के हक अदा करें, गैर मुस्लिम मुसलमान के हक अदा करें, हर एक दूसरे का हक अदा किया करो, चरिंदे परिंदे दरिंदे इंसान जिन्नात हैवाना सब के हक अदा किया करो। ये नेक अमल में दाखिल है और नेक अमाल में अच्छे अखलाक और किरदार का मुजाहरा होना चाहिए, जिसको अल्लाह के रसूल ने ईमान के साथ जोड़ा है कि ईमान के कंप्लीशन है अच्छे अखलाक और किरदार का मुजाहरा करने वाला। और अच्छे अखलाक में यह भी है कि मुस्कुरा के मिलो, लोगों की गलतियों को माफ करो, तकलीफों को बर्दाश्त करो और लोगों में खैर बांटा करो। आपके हमारी जात के जरिए से लोगों को जितना फायदा कर सकते हो फायदा कर दिया करो। तीसरा काम हमें करना है वतवासौ बिल हक, जो हक हमने पाया है उस हक को अमल करो, हक को दूसरों तक पहुंचाया करो। हक की बात करोगे तो लोग आपको टारगेट करेंगे, मुख्तलिफ तरह के परेशान करने की कोशिश करेंगे, उसके लिए वतवासौ बिल सबर, अल्लाह के रास्ते में सबर करो। और सबर किसको कहा जाता है ये याद रखो, सबर में कामयाबी है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया सही मुस्लिम की हदीस है, सब्र दिया सबर रोशनी है, सबर लाइट है, सबर रोशनी है। जिंदगी की अंधेरी में परेशानी में तकलीफों में आपको रोशनी चाहिए लाइट चाहिए, सबर करो सबर करो। बीमार है सबर करो, माल में तंगी है सबर करो, कोई जुल्म कर रहा है जान माल इज्जत और आबरू पर सबर करो। सबर में कामयाबी है, सबर करने वालों को अल्लाह ताला बेहिसाब अजर और सवाब देता है। इन्नमा युवफ़र साबिरूना अजरहुम बिगैर हिसाब, सबर करने वालों को बेहिसाब बदला दिया जाता है। सबर रोशनी है, इन्नमा ज़फ़रु बिस्सबर, नबी ने फरमाया कामयाबी सबर के जरिए से है, सबर करोगे कामयाब हो जाओगे हर चीज में। सबर सबर सबर, ये रमजान के रोजे हमें क्या सिखाया, सबर सिखाया। रमजान के रोजे हमें जहां पर जिस्मानी ट्रेनिंग और तरबियत का सबक दिया है, रूहानी तरबियत का भी सबक दिया है। हम खाना पीना नहीं खाते हैं, थोड़ी देर के लिए 13-14-15-12 घंटा हम रुके रहते हैं, ये जिस्म की तरबियत है। फिर ये कहा कोई लड़ने आया, कहो मैं रोजेदार हूं, गाली गलौज मत करो। जो रोजा रख के गाली गलौज किया चुगलखोरी किया उसके रोजे की अल्लाह को जरूरत नहीं है, है ना। ये कंट्रोल कंट्रोल जिस्म को कंट्रोल हो रहा नहीं हो रहा। को लड़ने आए तो कहो कि मैं रोजेदार हूं, मत लड़ो। तो जिस्म को भी कंट्रोल सबर सिखाया जा रहा है और रूह को भी सिखाया जा रहा है कि देखो रूहानी गिज़ा हासिल करो, नमाज पढ़ो, कयाम करो, सियाम करो, तिलावत करो, अस्कार करो, दुआ करो, इस्तिगफार करो, ये सारे के सारे रूह की गिज़ा है। तो ये रोजे हमें जिस्मानी रूहानी फिजिकली मेंटली और स्पिरिचुअल दोनों एतबार से हमारी तरबियत करते हैं रोजे। और रोजा हमें सबर सिखाता है, सबर। रोजे को अरबी में कहा जाता है सौम, असौम का मतलब होता है इमसाक, और सबर कंट्रोल सेल्फ कंट्रोल कहा जाता है। कंट्रोल करो, खाना रखा हुआ है वक्त नहीं हुआ सबर करो, बीबी है जायज है लेकिन सबर करो, पानी है प्यास लगी वक्त नहीं हुआ सबर करो, कंट्रोल कंट्रोल सबर करो। हाँ आपको आराम पसंद है लेकिन आओ रात में जाग के इबादत करो सबर करो। सबर हमें सिखाता है, सबर में कामयाबी है। इसीलिए अल्लाह ने फरमाया वबशिरिस साबिरीन, सबर करने वालों को खुशखबरी सुना दो। अल्लाह की आजमाइश जब आती है मुख्तलिफ तरीके से,
अल्लाह तबरक ताला आजमाता है, वला नब्लुवन्नकुम बिशय्यिम मिनल खौफ वल जू वनक्स मिनल अमवाल वल अनफुस वस्समरात वबशिरिस साबिरीन अल्लदीना इदा असाबतहुम मुसीबा कालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। वो कहता है मैं भी अल्लाह का, मेरे आल और औलाद, मेरी माल जायदाद दौलत सब कुछ अल्लाह की दी हुई है, अल्लाह ने दिया अल्लाह ने लिया है, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ऐसे सबर करने वालों को बशारत है, वबशिर الصابرین الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون اولئك عليهم صلوات من ربهم। अल्लाह अकबर, ऐसे लोगों पर अल्लाह की तरफ से सलावात है, अल्लाह की तरफ से रहमतें बरकतें बख्शिशें मगफिरतें इन पर रहमतें नाजिल होती हैं। اولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمه उलाइक हुमुल मुहतदून, यही हिदायत याफ्ता। सबर करो, सबर में कामयाबी है। आइए मैं खुलासे के तौर पर आज मैं आपको रमजान के आखिर में जो पैगाम देना चाह रहा हूं, खुलासे के तौर पर सब कुछ, एक तो वक्त की कदर करो, और वक्त में हमें क्या करना, चार काम करना तो नुकसान से बच जाएंगे। उन चार कामों में सबसे बुनियादी चीज है सबर, ईमान, अमले साले, हक बात की तलकीन, हक पर अमल, बातिल को खुराफात को छोड़ना है, और उसके लिए सबर, कंट्रोल, सेल्फ कंट्रोल। सेल्फ कंट्रोल करोगे कामयाब हो जाओगे। अब ये रमजान जा रहा है, लेकिन याद रखो मेरे भाइयों, यही पैगाम खुलासे के तौर पर, रमजान के रुखसत होते ही हमारी जिंदगी से कहीं नमाज रुखसत ना हो जाए, रमजान के खत्म होते ही रोजे खत्म ना हो जाए, रमजान के खत्म होते ही सौम सलात खत्म ना हो जाए, रमजान के गुजरते ही सदका खैरात खत्म ना हो जाए, रमजान के खत्म होते ही हक बात खत्म ना हो जाए, रमजान के खत्म होते ही ईमान अफरोज माहौल और फिजा खत्म ना हो जाए, रमजान के जाते ही नेक अमल खत्म ना हो जाए। याद रखो, अगर ऐसा है तो ये लोग रब्बानी नहीं रमजानी है, रमजानी है। नमाज कब पढ़े? रमजान के वास्ते पढ़े। रोजा रमजान के वास्ते रखे। सदका खैरात रमजान के वास्ते करे। नेक काम, नमाज की पाबंदी रमजान के वास्ते करे। रमजान गया, इबादतें खत्म, मस्जिद भी भूल गए और इबादत भी भूल गए, नमाज भी भूल गए, तो वो रमजानी है। जो रब के लिए किया वो रब्बानी है, रब के लिए जो किया वो रब्बानी है। और रब अब भी है, पहले भी था, अब भी है, बाद में भी रहेगा। रब के लिए किया करो नमाज, रोजा, हज, ज़कात, सदका, खैरात, तिलावत, अस्कार और कयाम सियाम, ये सब रमजान के बाद खत्म नहीं होते हैं, रमजान के बाद भी बाकी रहते हैं। रमजान के बाद शव्वाल के रोजे रखो। नबी ने फरमाया जो रमजान के रोजे रखे, जो रमजान के रोजे रखे और शव्वाल के छह रोजे रखे, उसके बाद गोया कि उसने साल भर रोजा रखा है। अल्लाह के पास एक रोजे का बदला कम से कम 10 गुना है। एक महीना रोजा रख के 10 महीने के बराबर है, बाकी रखा एक महीना, और एक महीने में आपने अगर 6 रोजा रख दिया है, बाकी रहा 2 महीना, 2 महीने में आपने 6 रोजा रखा है तो 60 हो गया, पूरे साल भर के रोजा रखने के बराबर है, बशर्ते कि रमजान के रोजे मुकम्मल कर लेना है। रमजान के रोजे मुकम्मल कर लेने के बाद आपको चाहिए कि शव्वाल के रोजे रखें। हाजरीन, रोजा रमजान के बाद खत्म नहीं, फिर आपको मुहर्रम के रोजे हैं, जुलहिज्जा के रोजे हैं, पीर जुमरात के रोजे हैं, अय्यामे 20 व्हाइट डेज के रोजे हैं, हाँ ये रोजे हैं। इस तरह से रोजे खत्म नहीं होते हैं रमजान के साथ। और सलात, मैंने अभी करीब में ही अर्ज किया कि नमाज की अहमियत, नमाज जो नहीं पढ़ता मुसलसल वो काफिर भी है, मुशरिक भी है, वो बिदाती भी है, हर एतबार से उसकी इबादतें कबूल नहीं होती है जो नमाज के पांचों वक्त की पाबंदी नहीं करता है। नमाज भी बाकी रहते हैं, सदका तो खैरात भी बाकी है, तिलावत कुरान हर वक्त। नबी ने फरमाया जो एक महीने में कुरान खत्म नहीं करता है वो महरूम इंसान है। महीने में कम से कम कोशिश करो कि भाई महीने में ना सही, 2-3 महीने में ही एक मरतबा कुरान की तिलावत हम खत्म करें। हमारा मामला ये तो रमजान में हमने पढ़ दिया, उसके बाद रख दिया, रमजान आया धूल छटक के लाके फिर उसके बाद, या कभी कसम खाने की बारी आए तो धो धो के पिलाया जाता हूं, ताकों में सजाया जाता हूं, आंखों में लगाया जाता हूं कुरान के साथ, हमने ये किया।
ये रमजान हमें पैगाम दे रहा कुरान का महीना है, कुरान की अजमत और शान को समझो, कुरान से हमारा मुकाम मर्तबा ऊंचा होगा। इस कुरान को तुम जिंदगी भर अमल करो, पढ़ो, इबादत किया करो इसके जरिए से। हाजरीन, रमजान के जाते हुए हमारी जिंदगी से ये नेकियां रुखसत ना हो, और उसके लिए क्या करना, सबर, कंट्रोल, इनको पकड़े रहो। अल्लाह ने फरमाया सूरह नहल में, वला तकूनु कल्लती नकदत गज़लहा मिन बादी कुव्वतिन अनकासा, तुम उस औरत की तरह ना बनना, उस औरत की तरह ना बनना जिसने रात भर वो चरखा फिरा फिरा के धागा बनाया, सूत काटा, सूत काटने के बाद सुबह सवेरे अपने हाथों से ही सब धागों को मिक्सअप करके गड़बड़ करके बर्बाद कर दिया, रात भर जागकर मेहनत किया, सुबह सवेरे उसने बर्बाद कर दिया। अब बताओ इस औरत को तुम क्या कहोगे, पागल, बेवकूफ? हाँ, ऐसे ही हमने एक महीना कितनी इबादतों बंदगियां की है, उसके बाद चांद क्या नजर आया, पूरे रमजान के चांद गायब हो गए। हाँ, तो याद रखो मेरे भाइयों, हम भी उन बेवकूफों में शामिल हो जाएंगे जिन्होंने जिंदगी के मकसद को समझा नहीं है। जिंदगी के मकसद यह है कि मेरी जिंदगी अल्लाह के लिए दी हुई अमानत है, और अल्लाह के लिए जिंदगी बराए बंदगी, जिंदगी बराए बंदगी, जिंदगी बेबंदगी, शर्मिंदगी। दुआ कीजिए रब्बुल आलमीन से अल्लाह तबरक ताला हमें और आपको इन कई सुनी बातों पर अमल की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हमें और आपको रमजान के बाद भी रमजान की इबादतों को गाहे बगाए, में ये नहीं कह रहा हूं कि मुसलसल उसी पाबंदी के साथ, लेकिन कभी कभार रोजा भी रखें, कभी कभार रातों में क्याम भी करें, तिलावत भी करें, असकार भी करें, सदका खैरात भी करें, इन बातों को एक सिर फरामोश ना करें। अल्लाह हमें नेक तौफीक अता फरमाए। आमीन।